अस्सलाम वालेकुम। हाले ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है सी ठीक ठाक है। मैं फारग हुई हाँ थोड़ी जी, तो हूँ मैं ना नाश्ता करांगी। आज नाश्ते तो सिर्फ मसाए लवांगी। ए मैं पाए रखे वड्डा पाया एक ही सी, एक ही मैं रखा घर, तो उन्होंने मैं उत्ते चढ़ा दिता प्रेशर। ठीक है, चलो जी हूँ मैं ज़रा नाश्ता कर ला। नाश्ता है मेरा अज का, है केक है, ते नाल मैं लसन प्याज बना रही हूँ, क्योंकि पहले बना के एक हांडी ऊपर चढ़ा चुकी हूँ। ए देखो, तो हूँ दूसरी हांडी वास्ते तैयार करनी। देखनी है जेड़ा नहीं खाएगा वड्डा पावा उन्हें कुछ और बना देंगी। इस वास्ते ना मैं तैयार कर रही हूँ मसाला। बाकी सफाई वगैरह कर ली है सारी। बस आज मौसम ही इस तरह का, बारिश आई सारी रात, बहुत बारिश आई, बहुत ज़्यादा। तो हुण मौसम बड़ा अच्छा ठंडा ठंडा, हुण भी बादल छाए ने, आनी है फिर बारिश। चलो जी नाश्ता कर लिए। ए देखो बारिश, सुबह दी रात दी बारिश ही बारिश, बारिश ही बारिश। सुबह का नाश्ता तो मजदूरों करा दिता है मुंजी वालियां नूं, तो हुण उन्हां दा शाम का दोपहर का खाना दे दिता है। नाश्ता भी कराया है, दोपहर का भी कराया, हुण शाम का रखे ने। मैं उन्हां दोपहर नूं पावे खुआए हाँ, तो हुण ना मैं उन्हां लई रखिया है दाल चावल उपर पक्कन वास्ते। हुण दाल चावल भेजांगे। तो हुण बाहर देखा तो बारिश, मैं क्या जरा बारिश का भी मज़ा लईए। बस मुंजी लाते हैं पे, पानी बहुता हो गया पैली च, इस वास्ते रुक गए ने। पनीरी पुट पुट के रखी जा रहे हैं। बस यही अज अपडेट है। मौसम बड़ा अच्छा हो गया, लेकिन है कि बारिश ने गंद बड़ा पाया। बाहर जान तो दिल ही नहीं करता, जुत्ती पार कर दी है। इन्नी ज़्यादा जुत्ती गंदी हो जाती है। ए देखो, ए चावल बनाने लगी हैं, तसला ए दाल ऊपर रखी। शाम का खाना तो देना है ना। बारिश ही बारिश है। देखो बादल हुए, बड़े ज़्यादा बादल हैं। मैं क्या बाहर देख के आवां जरा बारिश दे विच भीगन दा भी अपने मजा। बारिश बारिश बारिश। ए देखो गली दा चिक्कड़।